اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه بارك وسلم وسلم عالم اور عالم کے ساتھ عامر لیاقت حسین حاضر خدمت ہیں. ناظرین محترم, الحمدللہ ہم بہت جلد پانچ روزوں کے بعد اس عشرے میں داخل ہو جائیں گے جسے مغفرت کا عشرہ کہا جاتا ہے. ہم درمیان میں پہنچنے والے ہیں. سفر یکم رمضان سے شروع ہوا, جمعۃ المبارک ایک پڑاؤ بنا, اس کے بعد یہ سفر مسلسل جاری ہے اور اب ہم درمیان میں پہنچنے والے ہیں, رحمت کے عشرے کا درمیان, یعنی چھایا کے بیچ و بیچ کھڑے ہونے والے ہیں. آپ سے یہی گزارش ہے, سننے والوں سے, دیکھنے والوں سے اور یہاں موجود تمام حاضرین سے, کہ رحمت کے اس عشرے کو ایسے ہی جانے نہ دیجیے گا, بلکہ جتنی رحمتیں سمیٹ سکتے ہیں سمیٹ لیجئے, کیونکہ اس کا ملاپ ہو جائے گا دس رمضان المبارک کو مغفرت کے عشرے کے ساتھ. پھر گو کہ رحمت اور مغفرت دونوں مل جائیں گی, لیکن ابھی خالی رحمت کیوں ہم چھوڑ دیں. اور رحمتیں سمیٹنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم روزے کے ایام میں جس طرح ایک فرض کی پاسداری کرتے ہیں اور اسے اختیار کرتے ہیں, اسی طرح اپنی نمازوں سے غافل نہ ہوں. نمازیں ادا کرتے رہیے, اور صرف رمضان میں ہی ادا نہ کیجیے, بلکہ رمضان میں یہ عہد کر لیجیے کہ اگر نمازیں چھوٹ گئی ہیں اور نمازیں پڑھنے کی عادت نہیں ہے تو اس رمضان میں وعدہ کیجیے, رمضان میں بھی وعدہ کیجیے, رمضان سے بھی وعدہ کیجیے کہ جب وہ اگلے برس انشاءاللہ آپ سے ملنے آئے گا تو جس طرح پہلے آپ کو بے نمازی پایا تھا, اس مرتبہ آپ کو نمازی پائے گا. ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے ممتاز عالم دین, ہمارے آپ کے سب کے بہت ہی قابل احترام, اکثر و بیشتر آپ انہیں عالم اور عالم کی محفل میں دیکھتے رہتے ہیں. آج ایک مرتبہ پھر ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے محتمم جامعہ دار الخیر مفتی محمد عثمان یار خان صاحب. السلام علیکم. السلام و رحمۃ اللہ. ان کے ساتھ تشریف فرما ہے ناظم اعلیٰ معہد القرآن کریم گلستان جوہر, شیخ الحدیث جامعہ ابی بکر الاسلامیہ گلشن اقبال, سرپرست تحریک اہل حدیث پاکستان پروفیسر محمد یونس صدیقی صاحب. السلام علیکم. اعزاز جناب, چلتے ہیں آپ کی کالز کی طرف اور سنتے ہیں, سمجھتے ہیں اور جانتے ہیں ہم سے پہلا سوال کیا کیا جا رہا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے. عامر بھائی, میں منال بات کر رہی ہوں. سب سے پہلی بات تو مجھے آپ سے یہ کرنی ہے کہ بہت ہی اچھا پروگرام جا رہا ہے. شکریہ جی, بڑی مہربانی. اور اس کے تھوڑی سی کوپریشن ہو جائے, میں آنا بھی چاہتی ہوں پروگرام میں. اچھا, ہم آپ سے بھی رابطہ کر لیں گے. سوال آپ کیا کرنا چاہیں گے؟ میرا سوال یہ ہے کہ جو ہماری تاک رات آتی ہیں, ان میں کہتے ہیں کہ ساری نفلی عبادات جو ہیں وہ وتر سے پہلے انجام دے دینی چاہیے, اس کے بارے میں تھوڑی رہنمائی ہو جائے تو بہت اچھا ہوگا. دوسری بات یہ کہ پورے دن میں کہتے ہیں کہ زوال کا ایک کوئی وقت مقرر ہوتا ہے جب نماز نہیں پڑھی جاتی, اس بارے میں تھوڑی سی کنفیوز ہوں, اس بارے میں تو میری رہنمائی کر دیں تو بہت. جی بہتر بہتر. السلام علیکم. جی عامر بھائی. جی فرمائیے. میں کہہ رہی تھی کہ جیسے کہتے ہیں کہ نہ محرم کو آواز نہیں سنانی چاہیے, تو ہم لوگ جیسے فون پہ کسی کو کوئی مسئلہ پوچھنا ہو, مولانا مفتی صاحب اتنے آتے ہیں, اتنی اچھے ہر چیز مسئلے کا حل دیتے ہیں, تو اس میں تو کوئی گناہ نہیں ہے نا, نہ محرم. اور دوسرا عامر بھائی, مجھے کہنا تھا آج میری کال لگی ہے, کوئی کوسچن ہے کالر کے لیے؟ کیا چاہیے آپ کو؟ مجھے لون کا سوٹ چاہیے. عالم اور عالم کو تو بخش دو مسلمانوں, لیکن یہ ہے کہ اب آپ نے کہہ دیا ہے تو کچھ آپ کے لیے کرتے ہیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. اچھا مفتی صاحب, طاق راتیں, طاق راتوں کے بارے میں بہن نے پوچھا ہے کہ ان کو یہ پتہ چلا ہے یا کہا جاتا ہے کہ وتر سے پہلے پہلے یعنی نفلی تمام عبادات ختم کر لینی چاہیے وتر سے پہلے پہلے طاق راتوں میں, کیا یہ درست ہے؟ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم, اما بعد. دیکھیں جی, اسلامی لحاظ سے تو جب دوسرے دن شروع ہوتا ہے تو وہ تو مغرب ہی سے شروع ہو رہا ہے. اب وہ مغرب سے جب دن شروع ہوا, نیا دن جس کو کہتے ہیں وہ شروع ہوا, اور اس میں سب سے پہلے مغرب کی نماز آتی ہے اور پھر عشاء کی نماز آ جاتی ہے, تو اس کا مقصد یہ کہ ٹائم ہی کتنا رہ گیا پھر. تو اتنا مختصر, حتیٰ کہ ایسے نہیں جی. ہم سے تو اللہ رب العزت نے وہ لیلۃ القدر جو ہے وہ چھپا کے رکھ دی نا,
और उसके लिए जो टाइम मुकर्रर किया कुरान करीम ने, उसके लिए टाइम जो यानी मुकर्रर किया, तो वो हत्ता मतलाइल फजर, तो मतलाइल फजर जो है वो तो है तुलुए फजर का वक्त है कि जिस वक्त हम रोजा बंद करेंगे जी, तो उस वक्त तक जब कुरान ने बता दिया तो फिर ये कहना कि जी नफली इबादात को यानी खत्म कर दिया जाए ताक रातों में, तो ये समझ आने वाली बात नहीं है। जवाल के औकात बता दीजिए ताकि बहन की कंफ्यूजन दूर हो जाए, जवाल के वक्त कौन से? जवाल का वक्त वो है जब सूरज दरमियान आसमान के होता है, उसे जो चतबस 12 बजे या कुछ ऐसे टाइम, जब थोड़ा सा सूरज जल जाए ना साया आ जाए, वो जवाल है। सही, जवाल बिल्कुल साया इस तरह गायब होता है। हाँ। जब साया हो गया तो जवाल से निकल गया सूरज। सही। जब हर चीज सर पर होता है सूरज, साया नहीं होता। अच्छा, ये बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अच्छा मुफ्ती साहब, ये नामहरम को आवाज़ सुना देना, मसला भी पूछना होता है, अभी टेलीफोन कॉल्स आती हैं हमारे पास भी, हम भी बात करते हैं, तो ये सही है, दुरुस्त है? देखिए हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम के तमाम जो निज़ाम है ज़िंदगी का, वो आपने इरशाद फरमा दिया है, यानी बिल्कुल ये सही है कि नामहरम को आवाज़ ना सुनाई जाए, लेकिन वो आवाज़ कौन सी आवाज़ है उसका तरीक़ेकार भी बता दिया कि कौन सी आवाज़ ना सुनाई जाए, कौन सी आवाज़ सुनाई जाए। अब वो आवाज़ के जिसकी वजह से किसी के जहन में गलतफहमी पैदा होने वाली हो और वो बड़ी नरम और बड़ी गुदाज अंदाज की गुफ्तगू हो, तो उससे परहेज़ किया जाए। लेकिन टू द पॉइंट जिसको कहते हैं, टू द पॉइंट बात की जाए और उसमें एक ऐसा लहजा इख्तियार कर किया जाए कि जो बदतमीज़ी में भी शुमार ना हो और माइल करने की तरफ, और माइल करने की तरफ भी ना हो, तो इस किस्म का एक दरमियानी लहजा हो, तो उस पर सवाल। कुरान मजीद ने कहा है फला यखदअना फिल कौल, बात में यानी आवाज़ बार लोच नहीं होनी चाहिए। जैसे उम्महातुल मोमिनीन थी, लोग आते थे उनसे मसाइल पूछते थे, वो बताती थी, तो औरत की वो आवाज़ जिस आवाज़ में लोच हो है और जिस आवाज़ में गुन्ना हो, वो आवाज़ सही नहीं हो। आम बात हो ठीक है, कोई बात नहीं, जैसे मसला पूछा कोई बात पूछी, सही बात। और इसमें देखा जाए तो अज़राह तफन्नुन कह रहा हूँ, अगर देखा जाए तो इसमें औरत का कसूर है भी नहीं, मर्द को बचाने की कोशिश है। बिल्कुल बहुत अच्छी बात, औरत मतलब असर तो मर्द पे होगा। असर मसला ये कि इख्तियार तो औरत को है ना। हाँ। इख्तियार औरत को है और मर्द का के इब्तिला का खतरा है। हाँ, मर्द में मर्द, मर्द का इब्तिला का खतरा सारा मर्द में। नहीं, बात ये औरत की आवाज जो है वो औरत है, औरत के बाद पर्दा, जो उसी औरत की आवाज भी जो है पर्दा है, तो वो आवाज जिस आवाज में लोच ना हो, जिस आवाज मतलब ये है कि वो नहीं, मतलब ये कि औरतें अगर आपस में बात करें, हाँ, तो मर्द नहीं है ना, तो मर्द को ही तो बचाया है कि उस वो लोच, वो गुदाज, गुदाज वो तो मर्द को मुतासर करता है, मुतासर करता है, वो नहीं होना चाहिए। हाँ, ये तो मैं आपको बता रहा हूँ। सवालात ले लूँ मैं अगर आपकी इजाजत हो तो? जी, मेरा माइक निकल गया, माइक निकल गया मेरा, मैं इधर से पूछ लेता हूँ। अब सवाल मैं आपसे कर रहा हूँ, तो जो करना चाहते हैं हाथ बुलंद करें अपने। हाँ जी, दे दीजिए। ज़कात का निसाब अगर बता दिया जाए कि किस ज़कात का निसाब? बिल्कुल ठीक है, आप इस तरफ से भी कोई सवाल ले लेते हैं हम। जी बताइए। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई मेरा सवाल ये है कि औरतें रमज़ान में एक साथ जमा होकर एक साथ नमाज पढ़ सकती हैं और तरावी छोटी बड़ी सूरतों के साथ? क्या तीन दिन से मैं इसके जवाब दिलवा रहा हूँ, तीन दिन से मुसलसल यही सवाल किया जा रहा है। और दूसरा ये कि ये जो मेहंदी लगाते हैं तो जायज़ है, लेकिन ये जो कलर डाई होता है बालों पे हम लोग करते हैं, क्या इसमें वजू हो जाता है, गुस्ल हो जाता है? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है। ये बताइएगा प्रोफेसर साहब के अपना ये जो इन्होंने ज़कात का निसाब पूछा है, ये ज़कात जो है उस माल पर है जो ज़ायद अनिल हाजा है और उस पर एक साल गुजर जाए। दोबारा माल ये बीच में मुर्गा बोल दिया। जी हाँ, जिस जो माल जायद हो, जरूरत की नहीं है उसके पड़ा हुआ है और उस पर एक साल हो, जिस पर ज़कात है, उस ज़कात का निसाब जो है, नहीं, वो क्या है, वो निसाब ये है, निसाब ये है, वो समझ नहीं है, दोबारा जरा। ज़कात उस माल पर है जो माल जायद अनिल हाजा है, यानी वो माल जो इंसान के पास जायद है, उसकी जरूरत नहीं उसको। और फैज़ा हाल अलैहिल हौल, दो शर्तें हैं, एक तो माल जायद अनिल हाजा हो
और दूसरा ये कि उस माल को पड़े हुए एक साल हो जाए आपके पास, जब एक साल हो गया उस पर ज़कात है। अच्छा, और इससे निसाब ये है कि इसमें सोने का निसाब है और चांदी का निसाब है। सोने का निसाब ये, अगर 85 ग्राम सोना है आपके पास उस पर ज़कात है, इसी तरह चांदी का है 52 तोले के अभी उसका है कि अगर हो तो आपके पास ज़कात है, और वो है इस शर्त पर कि हाल अलैह लाहौल, जब उस पर साल आ जाए। सही, बिल्कुल ठीक है, तशफी हो गई आपकी। अच्छा, ये हेयर डाई करने से मुतालिक पूछ रहे हैं कि वैसे तो मेहंदी का मालूम ही है, लेकिन ये जो हेयर डाई करते हैं, अगर सबसे पहले तो शर्त ये है कि ये घर की के लिए हो, यानी अपने जिसके शोहर है शोहर की खूबसूरती और हुस्न के लिए हो, और अपने जो यानी मुहर्रम है उनके लिए। अब ये है कि ये जो डाई किया जाता है ये तह बना रहा है खाल के ऊपर या तय नहीं बना रहा? अगर ये आप लोग जो खवातीन बाल कराती हैं डाई, वो क्या सर पे तह बनाता है, खाल पे तह बनती है? बहन से पूछता हूँ मैं, जो सवाल जिन्होंने किया था, तह बनती है क्या सर पे? भाई यही सवाल मैं पूछने के लिए आपके पास आई हूँ, क्योंकि मुझे अंदाजा बिल्कुल नहीं हो रहा कि इसमें वजू और गुसल जायज है या नहीं, क्योंकि नील पॉलिश का हमें पता है कि वो तह जम जाती है, तो हमारा वजू नहीं होता वो, इसलिए यही मेरा सवाल है कि इसमें हमारा वजू जायज है क्योंकि उसमें केमिकल्स भी मिले होते हैं। लेकिन अगर वही मैं गुजारिश कर रहा हूँ, अगर उस पर तय बन रही है, तय नहीं बन रही, तय नहीं बन रही है, तो उसके ऊपर हो सकता है मसा मसा हो सकती है उसकी, ऐसी जैसे मंदी लगी, बिल्कुल तो उस पर हो सकता है, बिल्कुल यकीन। अच्छा जी, और कोई सवाल है? तारिक फत्तानी साहब तैयार रहिएगा। वालेकुम अस्सलाम। अमीर भाई मुझे ये पूछना है, जो हमारे मरहूमीन हैं जो इंतकाल कर चुके हैं, उनके लिए जो हम फातह खानी करते हैं या कोई उनके लिए बख्शिश के लिए कुछ करते हैं, तो क्या उन तक पहुँचता है? क्योंकि मैंने ये सुना है कि जो इंतकाल कर जाते हैं फिर उनका दुनिया से हर तरह का ताल्लुक खत्म हो जाता है जी, तो जो हम उनकी फातिह खानी करते हैं वो उन तक पहुंचती है? मुफ्ती साहब, यकीनन, यानी आप देख लीजिए कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक जिक्र है कि आप एक कब्रिस्तान की से आपका गुजर हुआ, और आपने जब देखा तो जो अहले कब्र था वो अजाब में मुबतला था। कुछ देर बाद जब आप लौट करके आए तो देखा वो अहले कब्र जो है वो बड़ा खुशहाल है। आप हैरान हुए, आपने अल्लाह से सवाल किया, या अल्लाह जब मैं जा रहा था तो ये शख्स तो बड़े अजाब में था, और अब जब मैं वापस लौटा ये खुशहाल है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ए ईसा, जब ये शख्स फोत हो रहा था तो इसकी वालदा उम्मीद से थी, और इसके फोत होने के बाद वो बच्चा दुनिया में विलादत पज़ीर हुआ और उसने विलादत पाई। आज वो इस उम्र को पहुंचा कि वो बातें करने लगा है, बातें शुरू की है, और आज उसे मकतब ले जाया किया और उससे बिठाया गया, और उसने पहला लफ्ज कहा बिस्मिल्लाह। तो ईसा, मुझे शर्म आती है कि इसका बेटा दुनिया में मेरा नाम ले और कब्र में मैं इसे सजा दूं, अज़ाब में मुब्तला करूं। तो ये ईसा ने सवाब ये वो हदीस बता दीजिए आप इनको, जो कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही रवायत है बुखारी और मुस्लिम की, इज़ा मात अल इंसान इनक़ता अमलुहु, जबकि मर गया उसके आमाल ख़त्म हो गए, इल्ला अल-फ़लास, मगर तीन चीज़ें, वालदिन सवालिह यदउ लहु, नेक औलाद उसके लिए दुआ करती है वो पहुँचती उसको, और इल्मन तरकहु यल्तफ़ु बिन्नास, और आलिम था उसने लोगों को इल्म सिखाया और उसके शागिर्द फैले और दुनिया में उस इल्म पे वो इल्म उसको पहुंचता है, तो वो हो गया होगा जी, स्वाब पहुंचता है औलाद की, औलाद की हर नेकी जो है जो नेक काम करे माँ बाप को उसका अजर पहुंचता है, तो पहुंचता है बिल्कुल सही, बिल्कुल पहुंचता है। तारिक फत्तानी साहब बिस्मिल्लाह। शुक्रिया आमिर भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो दरूद पाक हम पढ़ेंगे इसके इसकी फजीलत के बारे में आता है कि जो शख्स ये दरूद पाक पढ़े सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करम नवाजी से उम्मीद है उसको ख्वाब में अपनी ज्यारत से मुशर्रफ़ फरमाएंगे सुभान इंशाअल्लाह। आइए दरूद पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाह। اللهم صل على روح محمد في النار سبحان الله وعلى جسده في النجس
ارواح سے پاکیزہ تر روح محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیج, اور تمام اجسام سے بڑھ کر روشن و منور جسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیج, اور تمام قبور سے روشن ترین روزہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیج. مولا یصلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم. میں بہت شکر گزار ہوں مفتی محمد عثمان یار خان صاحب آپ کا, اور پروفیسر محمد یونس صدیقی صاحب آپ کا. اب دونوں شخصیات عالم اور عالم میں تشریف لائیں. ناظرین, اس کے ساتھ ہی عالم اور عالم کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. پروگرام پیش کرتے ہوئے, ٹرانسمیشن کرتے ہوئے کوئی غلطی کوئی صحف تو اپنے رب کے حضور معافی کا خواستگار اور توبہ کا طلبگار ہوں. عامر لیاقت حسین کو اجازت دیجیے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ و اصحابہ و بارک وسلم وصلی علیہ. ملتے ہیں آپ سے افطار میں انشاءاللہ, اس اپنے پن کے ساتھ کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.